हेलो दोस्तों, मैं हूँ स्टैन और आप देख रहे हैं जॉन्स प्लेस 24। तो दोस्तों आज अपन एक कुकिंग वीडियो बनाने वाले हैं। इसके अंदर अपन बनाने वाले हैं मुरमुरा मिक्सचर। तो भाई ये बहुत मज़ेदार होने वाला है और टेस्टी भी। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपको पहले एक बाउल ले लेना है, इसके अंदर फिल कर देना है सफिशिएंट मुरमुरास। फिर इसके बाद ले लेना है एक ऑनियन, इसको छील लेना है कुछ इस तरह। फिर बाद में इसके ऐसे 2 पार्ट कट करने हैं कुछ इस तरह। फिर बाद में अपने को एक पीस ले लेना है और इसको रखना है कुछ ऐसे और ऐसे काट लेना है। फिर बाद में इन्हीं ऑनियंस को अपने मुरमुरे में ऐड कर देना है। फिर सफिशिएंट टमाटर लेने का है और इनको कुछ इस तरह कट और इनको डालना है इसमें कुछ इस तरह। तो अभी ये सब हो गया है तो हमें लेना है एक सफिशिएंट नींबू और इस नींबू को कर ले। अरे भाई किधर जा रहा है? हाँ, तो इस नींबू को अरे किधर जा रहा है भाई? अरे भाई ना, चलो मिल गया। तो इसको कर लेना है कट कुछ इस तरह और इसमें से एक को लेना है और इसमें कर देना है, क्या बोलते हैं उसे, इसमें इसका जूस है ना, इसके अंदर आ जाना चाहिए। तो कर देते हैं इसको ऐसे कुछ। अरे भाई हाथ से नहीं होता भाई, हमें लेना चाहिए ये चीज़ परफेक्ट करने के लिए। तो इसके अंदर नींबू रखते हैं। लो रख दिया इसके अंदर नींबू, देखो। और चलो इसके अंदर डाल देते हैं नींबू। तो दूसरा जो नींबू है इसे भी अपन उसके अंदर डाल देंगे। लो दूसरा भी लग गया और इसे कर देते हैं इसके अंदर कुछ इस तरह। कुछ जोर से दबाना पड़ता है भाई लास्ट में। चलो मिलता हूँ आपको ये करने। तो भाई इसको कर लेना है मिक्स और आपको मिलता हूँ मिक्स करने के बाद। तो लो भाई मैंने इसे कर दिया है मिक्स और भाई इसके अंदर कोतमीर, आई थिंक पुदीना, क्या बोलते हैं भाई, कोतमीर या पुदीना मुझे याद तो नहीं है, पर इसके अंदर डालना होता है लेकिन वो मेरे घर पे नहीं है। और मिक्सर भी ऐड करना होता है, वो भी मेरे घर पे नहीं है। तो अभी भाई और जो ऐड होने वाले हैं वो है मिर्ची नमक। फिर ले लेना भाई सफिशिएंट नमक और डाल देना है इसमें सफिशिएंट नमक, डाल देना है इसमें सफिशिएंट नमक। आई थिंक ज़्यादा हो गया, ज़्यादा लोग खा रहे तो ज़्यादा ही होगा ना। ओके, इसके अंदर रख देते हैं ये, इसके ऊपर ऐसे ढाप देते हैं और इसको रख देते हैं भाई इस जगह पर ऐसे। तो इधर चले। अभी निकालते हैं भाई ये चीज़, ये है भाई मिर्ची और मिर्ची को भी हमें ऐड करना होगा। एक हाथ से नहीं निकलता। मैं मिलता हूँ आपको मिर्ची करने के बाद। तो दोस्तों थोड़ा सा मिर्ची मैंने डाल लिया, अभी थोड़ा सा डाल लेता हूँ और थोड़ा डाल लेते हैं। गुंटूर की बात है भाई, ऐसे तो मिर्ची नहीं खा देंगे। ठीक है भाई, ये बन गया है और इसको मिक्स करना ही बाकी है। तो जल्दी से इसको मिक्स करते हैं और लेते हैं इसका रिव्यूज़ मेरे मम्मी से। तो भाई आई थिंक मिर्ची कम पड़ रही है तो थोड़ा और डालना पड़ेगा। फिर से इतना मिर्ची हमने ऐड कर दिया है, अभी करते हैं इसको मैक्स। आई थिंक भाई नमक भी कम पड़ रही है तो थोड़ा सा डालना तो बनता है नमक। चलाओ है रॉक सॉल्ट, आपका टाइम है इसके अंदर जाने का। आई थिंक इतना सफिशिएंट है। इससे बंद नहीं करते, इसको अंदर ऐसे घुसाड़ने का और इसको ऐसे रखने का और इसको रख देने का अपने जगह पे, बाहर नहीं आने का। तो अब
अभी करते हैं इसको मिक्स। मैं मिलता हूँ मिक्स करने के बाद, क्योंकि भाई मिक्स करना एक हाथ से नहीं होता मुझसे। तो आई थिंक भाई ये ज़्यादा मिर्ची हो जाएगी, तो थोड़ा सा मुरमुरा और ऐड करना पड़ेगा। नहीं नहीं भाई, मिर्ची तो अपन खाएंगे खाएंगे। चलो भाई मिर्ची डालते हैं। तो भाई मैं इसे अभी मम्मी को दे दूंगा, तो इसको लेते हैं और मम्मी के लिए इधर डाल देते हैं। तो भाई अभी रिव्यू लेंगे कि भाई कैसा बना है। तो भाई मैं रिव्यू लेके अब भी आता हूँ आपको बोलने के लिए। तो मम्मी ने कहा है कि भाई मैं थोड़ा मिर्ची ज़्यादा डाल दिया हूँ, तो भाई इसको मम्मी ने कहा 4 स्टार। तो चलो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तो चलो दोस्तों, टाटा बाय बाय, गुड नाइट।